upstairs. Yeah. Yaha,
अग्निर जिह्वा मानवः सूरा चक्षासो विषमेनो देवा अवशादमन्निह गुरुजी आप थोड़ा सा नीचे वो है ना मिडल स्टेयर्स जो है उससे ऊपर और नीचे दोनों के साथ कवर होते थे घुमा के, लेकिन वो एक बार में एक आएगा, एक बार में एक आएगा सर। बच्चे देखिए वहां नीचे चले ब्रिज के ऊपर आगे सर। All of you asked me was when will Prime Minister Modi visit Portugal, and today our dream has come true.
Prime Minister Shri Narendra Modi ji is with us. And on behalf of the Indian diaspora, the friends of India, I extend a very, very warm welcome to you, sir, to Portugal. As you know, he might be... Oh, you want me to speak in Hindi? Okay. As long as it's not Gujarati, because that I'll leave it to our Prime Minister. जैसे आप लोग जानते होंगे, ये पहली बार है कि भारत के प्रधानमंत्री यहाँ पे bilateral visit पे आए हैं, and this has been made possible by one person, that is the Honorable Prime Minister of Portugal, His Excellency Antonio Costa, at whose invitation our Prime Minister is here. So I want to say a very big thank you, sir, Prime Minister Costa, for your warm invitation, your hospitality, and for joining us here and making this evening truly special, truly memorable. Muito, muito obrigada. Friends, aapko pata hoga ki January mein Pradhan Mantri Costa ji India gaye the, state visit pe gaye the, aur 6 mahine mein hi hamare Pradhan Mantri yahan pe Portugal aaye hain. Ye bahut badi baat hai. और जो अग्रीमेंट्स और अनाउंसमेंट्स हमने की हैं, 8 अग्रीमेंट साइन हुए थे जनवरी में और आज 11 अग्रीमेंट साइन हुए हैं, कई सारे क्षेत्रों में साइन हुए हैं. दिस इज अटेस्ट्स टू द रिन्यूड मोमेंटम इन द बायलैटरल रिलेशनशिप, द कीन इंटरेस्ट एंड कमिटमेंट ऑन बोथ साइड्स टू डीपन द पार्टनरशिप बिटवीन आर टू कंट्रीज, एंड नन ऑफ दिस वुड हैव बीन पॉसिबल without the visionary leadership of our two prime ministers. And so, ladies and gentlemen, I now have the honor of inviting the Prime Minister of Portugal, His Excellency Antonio Costa, to address the gathering. Please, sir. Excelentíssimo Sr. Primeiro-Ministro, ilustre delegação, Sra. Embaixadora, caros e caros membros da comunidade indiana e luso-descendente que aqui está, a todos muito obrigado e uma grande saudação. Estive aqui há cerca de um mês a visitar o templo e a deixar aqui uma recordação da viagem inesquecível que em janeiro tive a oportunidade de fazer à Índia e da forma tão hospitaleira como fui então recebido pelo Primeiro-Ministro Narendra Modi. E é uma enorme honra poder estar aqui hoje no dia em que, pela primeira vez, um Primeiro-Ministro da Índia vem a Portugal para uma visita bilateral a Portugal. Estes dois encontros, em menos de 6 meses, demonstram bem a excelência das relações entre os nossos países. Demonstram bem o enorme potencial do que podemos fazer juntos no mundo. Mas significa, sobretudo, como ao longo destes séculos construímos uma relação de amizade que faz com que eu seja, com muito orgulho, um Primeiro-Ministro europeu de origem indiana e tenha imensa satisfação em ser Primeiro-Ministro de um país que tem uma comunidade indiana tão vibrante como a vossa. Queremos todos ouvir o Primeiro-Ministro Modi e, por isso, quero só saudá-lo com 5 palavras que vou tentar dizer em Gujarati, a língua do seu estado natal.
Portugal Ma, Tamaru, Swagache. एक्सलेंसी प्रधानमंत्री और मेरे परम मित्र श्रीमान कास्तो जी स्टोफलीज पुरुषत्रा रखी बहुत आर्द કેમ છો બધા ખૂબ ટૂંકી નોટિસમાં મુજે યહાં આને કા અવસર મિલા और जिस प्रकार से प्रधानमंत्री जी ने पोर्टुगीज की सरकार ने यहाँ के लोगों ने हमारा स्वागत सम्मान किया उसके लिए मैं उनका बहुत आभारी हूँ और ये स्वागत सम्मान एक व्यक्ति का नहीं 125 करोड़ हिंदुस्तानियों का स्वागत है ये राधा कृष्ण मंदिर एक प्रकार से यहाँ की सामाजिक चेतना का प्रतीक है सभी संप्रदाय के लोग उनके प्रतिनिधियों से आज मुझे मिलने का सौभाग्य मिला कोई भेद रेखा नहीं और यही भारत की विशेषता है ये विविधता यही भारत की पहचान है और यही भारत की ताकत है पिछले दिनों पोर्चुगल में फॉरेस्ट फायर के कारण एक बहुत बड़ा हादसा हो गया कई निर्दोष लोग उस आग में शिकार हो गए जिन जिन लोगों की मृत्यु हुई इन सबके प्रति मैं आदरपूर्वक श्रद्धांजलि व्यक्त करता हूं और उनके परिवारजनों को परमात्मा शक्ति दे ये प्रार्थना करता हूं पोर्चुगल का भारत के सांस्कृतिक विरासत के रूप में एक संबंध रहा है बड़ी निकटता रही है लेकिन गुजरात के साथ उनका एक विशेष नाता रहा है हम सब सुनते आए हैं कि वास्को डी गामा जब भारत पहुंचे तो कहते हैं एक गुजराती कांजी मालम उन्होंने वास्को डी गामा को मार्गदर्शन किया और उनकी मदद से वो वास्को डी गामा भारत पहुंचे थे एक कांजी मालम गुजरात से निकले अफ्रीका में सेटल हुए और वहां एक बंदरगाह पर उनकी मुलाकात वास्को डी गामा से हुई और वहीं से भारत जाने की उनकी यात्रा बनी तो इस प्रकार से कांजी मालम के माध्यम से पूरे यूरोप का भारत के साथ व्यापारिक संबंधों का प्रारंभ हुआ और पोर्चुगल का उसके बड़ा महत्व रहा तो ये नाता जिनके साथ हमारा रहा है पुराना नाता रहा है
ये बात सही है कि 70 साल में पहली बार हिंदुस्तान से कोई प्रधानमंत्री बायलेटरल विजिट के लिए यहां आया है और यह सौभाग्य मुझे मिला है। जब अटल बिहारी वाजपेयी प्रधानमंत्री थे तो वहां यहां आए थे, लेकिन उस समय उनकी यात्रा बायलेटरल विजिट के रूप में नहीं थी, यूरोपियन यूनियन के एक कॉन्फ्रेंस के लिए भी आए थे। मुझे ये सौभाग्य मिला आज आने का और कई विषयों पर, जैसे प्रधानमंत्री जी ने बताया, कई विषयों पर चर्चा हुई, कई महत्वपूर्ण निर्णय किए और भारत और पुर्तगाल कंधे से कंधा मिला करके हम दोनों के पास जो अनुभव है, दोनों के पास जो शक्ति है, दोनों की जो आवश्यकता है, उसको लेकर के आगे बढ़ने की दिशा में कई महत्वपूर्ण निर्णय किए हैं। पुर्तगाल के महान नेता श्री मारियो सोरेस 1992 में भारत के गणतंत्र दिवस के मुख्य मेहमान के रूप में पधारे थे। उन्हीं के कालखंड में भारत के और पुर्तगाल के संबंधों को एक नई ऊर्जा, नई चेतना मिली थी। और जब प्रधानमंत्री जी भारत थे उसी समय उनका यहां स्वर्गवास हुआ, तो भारत के लोगों ने प्रवासी भारतीय दिवस में सामूहिक रूप से उनको श्रद्धांजलि दी थी। तो ये आदर भाव पुर्तगाल के साथ भारत का बना हुआ है। पिछले दिनों मुझे यहां के पूर्व प्रधानमंत्री और अब यूनाइटेड नेशंस के सेक्रेटरी जनरल श्रीमान अंतानियो गुतेरेस से रशिया में मिलने का सौभाग्य मिला और मैं इतना प्रसन्न था कि उनके साथ बातों में उन्होंने योगा पर इतनी डिटेल चर्चा की मेरे साथ। उन्होंने कहा मेरे परिवार के सब व्यक्ति योगा से जुड़े हुए हैं, योगा के प्रति उनका आदर भाव। और आज भी मैंने देखा यहां के नागरिकों ने योगा का बहुत अच्छा उत्तम प्रदर्शन किया, ओमकार मंत्र का जाप किया, ओम नमः शिवाय का जाप किया और योग को, मैंने आज प्रधानमंत्री जी मेरे से चर्चा कर रहे थे होलिस्टिक हेल्थ केयर की, प्रिवेंटिव हेल्थ केयर की, लो कॉस्ट हेल्थ केयर की, और उन सब के अंदर वो बड़े आत्मविश्वास के साथ कह रहे थे कि हम पुर्तगाल में योग के माध्यम से वेलनेस की मूवमेंट और स्कूलों में भी योग के माध्यम से बच्चों को प्रशिक्षित करने की दिशा में आगे बढ़ रहे हैं। मैं प्रधानमंत्री जी को हृदय से अभिनंदन करता हूं कि पुर्तगाल ने योग के आंदोलन को आगे बढ़ाने में पूरे यूरोप में पुर्तगाल लीड ले रहा है। और पिछले दिनों 21 जून को भी जब अंतर्राष्ट्रीय योगा दिवस हुआ, पूरा विश्व योग मना रहा था, उस समय पुर्तगाल ने भी बहुत बड़ी मात्रा में उत्साह और उमंग के साथ उसमें शरीक हुए। मैं पुर्तगाल के योग प्रेमी भाइयों बहनों का भी हृदय से अभिनंदन करता हूं और मानव कल्याण के लिए, जीरो कॉस्ट हेल्थ केयर के लिए योग की जो मूवमेंट चली है उसको जब प्रधानमंत्री जी स्वयं आशीर्वाद दे रहे हैं, मुझे विश्वास है कि पुर्तगाल की भावी पीढ़ी के जीवन के लिए ये उनकी बहुत बड़ी सौगात होने वाली है और आने वाली सदियों तक लोग उनको याद करने वाले हैं। पुर्तगाल ने स्टार्टअप की दुनिया में अपना नाम कमाया है, यहां के यूथ ने, उनके टैलेंट ने और सरकार की प्रोएक्टिव नीतियों के कारण स्टार्टअप मूवमेंट को एक बहुत बड़ा बल मिला है। और पुर्तगाल एक प्रकार से स्टार्टअप का एक बहुत बड़ा क्रिएटिव हब बन सकता है। आज भारत ने और पुर्तगाल ने एक पोर्टल लॉन्च किया है जिसमें
स्टार्टअप के क्षेत्र में इनोवेशन के क्षेत्र में काम करने वाले नौजवान मिलकर के अपने एक्सपीरियंस शेयर करते हुए अपने अचीवमेंट शेयर करते हुए एक ग्लोबल प्लेटफॉर्म का निर्माण करने की दिशा में आगे बढ़े। पिछले दिनों जब स्टार्टअप इवेंट यहाँ हुआ था, भारत से 700 से ज्यादा स्टार्टअप को लेकर के काम करने वाले इनोवेशन में जुड़े हुए सारे नौजवान यहाँ आए थे और एक बड़ा प्रेरक कार्यक्रम, एक बड़ा प्रेरणा का काम यहाँ पर हुआ था। पोर्तुगाल स्पोर्ट्स की दुनिया में भी भारत के साथ जुड़ा हुआ है और जब स्पोर्ट्स की चर्चा आती है तो क्रिस्टियानो रोनाल्डो उसको कौन याद नहीं करेगा। ऐसे ऐसे क्षमतावान लोग फुटबॉल की दुनिया के लिए प्रेरक हैं। भारत में भी रोनाल्डो का नाम सुनते ही फुटबॉल के खिलाड़ियों में एक नई ऊर्जा और चेतना आ जाती है। तो ये एक प्रकार से अनेक क्षेत्र है कि जिसमें हम बहुत कुछ मिलकर के काम कर सकते हैं। हमारे डेमोक्रेटिक वैल्यूज हैं, हम विश्व के सभी समुदायों को अपने साथ लेकर के चलने वाले स्वभाव के देश हैं। हम मिलकर के न सिर्फ भारत और पुर्तगाल का ही भला करें, लेकिन हम मिलकर के दुनिया की भलाई के अंदर भी अपना बहुत बड़ा योगदान दे सकते हैं। और आज वो अवसर मैं देख रहा हूं, यहां की ताकत को मैं अनुभव कर रहा हूं। भाइयों बहनों, भारत बहुत तेज गति से आगे बढ़ रहा है, विकास की नई ऊंचाइयों को पार कर रहा है। भारत भाग्यशाली है, वो आज युवा देश है। 65% जनसंख्या 35 से कम आयु की है। जिस देश के पास ऐसी जवानी हो, वो देश के सपने भी जवान होते हैं और उन जवान सपनों का सामर्थ्य भी कुछ और होता है। और उसको लेकर के भारत नई सीमाओं को पार करने की दिशा में आगे बढ़ रहा है। हर क्षेत्र में भारत आज विकास की बुलंदियों की ओर छू रहा है। पिछले 3 वर्ष से मुझे देश में प्रधान सेवक के रूप में सेवा करने का अवसर मिला है और आप अनुभव करते होंगे, आपके पास खबरें पहुंचती होगी और आजकल तो सोशल मीडिया के कारण बहुत सी बातें बड़ी आसानी से मिल जाती हैं। आप में से बहुत लोग होंगे जो शायद नरेंद्र मोदी ऐप को भी अपने मोबाइल में डाउनलोड किया होगा, नहीं किया हो तो जरूर कर लीजिए। मैं हर पल आपके जेब में रहता हूं, आपके मोबाइल फोन पे अवेलेबल रहता हूं। भारत की हर गतिविधि का परिचय, विकास कितनी तेजी से हो रहा है, कितने क्षेत्रों में हो रहा है, आपको मिलता होगा। स्पेस की दुनिया में भारत के यूथ ने, भारत के वैज्ञानिकों ने कमाल करके दिखाई है। कल ही 30 नैनो सैटेलाइट्स लॉन्च करने का काम भारत के स्पेस साइंटिस्टों ने किया। कुछ दिन पहले हमारे स्पेस साइंटिस्टों ने वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया, एक साथ 104 सैटेलाइट को लॉन्च करके दुनिया को अचरज हो गया था कि ये शक्ति भारत के पास है। तो भारत एक नई ऊर्जा के साथ, नए सामर्थ्य के साथ विकास की नई ऊंचाइयों को पार कर रहा है। आर्थिक क्षेत्र में भी अनेक विध नए बदलाव आ रहे हैं, नियमों में बदलाव आ रहे हैं। फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट के लिए कई द्वार खोल दिए गए हैं। भारत में 21वीं सदी के अनुकूल इंफ्रास्ट्रक्चर बने, हमारे रेल रोड 21वीं सदी के अनुकूल ग्लोबल बेंचमार्क वाले कैसे बने, उस दिशा में इन दिनों भारत लगातार कोशिश कर रहा है, तेज गति से आगे बढ़ रहा है। टूरिज्म की दृष्टि से भी पहले की तुलना में बहुत बड़ी मात्रा में विश्व का ध्यान आकर्षित किया है भारत ने। भारत को जानना, पहचानना, भारत से कुछ पाना, ये विश्व में एक आकर्षण का केंद्र बना हुआ है। पिछले एक साल में ही बहुत बड़ी मात्रा में विदेशी टूरिस्टों की संख्या भारत में बढ़ रही है।
हर क्षेत्र में भारत विकास की नई ऊंचाइयों को पार कर रहा है और मुझे विश्वास है कि विश्व में फैले हुए मेरे भारतीय समुदाय के भाई बहन और हमें खुशी है कि भारतीय जहां गए हैं वहां अपनी परंपराओं को बरकरार रखा, अपनी सांस्कृतिक विरासत को बनाए रखा। यहां बहुत लोग होंगे, कोई दो पीढ़ी वाले होंगे, कोई तीसरी पीढ़ी के होंगे, कोई नई पीढ़ी के होंगे, लेकिन आज भी अपनी उस महान परंपराओं के प्रति उतना ही गर्व है। लेकिन साथ साथ जिस मिट्टी की रोटी खाते हैं, जिसका नमक खाते हैं, उस देश के लिए भी जी जान के काम करते हैं। आप लोग पोर्चुगीज के लिए भी उसी भाव से काम कर रहे हैं, समर्पित भाव से काम कर रहे हैं। और दुनिया में जहां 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 भारतीय गया है, उस समाज के साथ घुल मिल जाना, उस समाज के विकास के अंदर अपना योगदान देना, जितना भी पॉजिटिव कर सकता है वो करते रहना, अपनी परंपराओं को निभाते हुए करते रहना, ये भारतीय समाज की विशेषता रही है। सर्वसमावेशक समाज स्वभाव है हमारा, क्योंकि भारत में हमारा लालन पालन ही, जिस देश में 100 भाषाएं बोली जाती हो, जिस देश के अंदर 1700 से ज्यादा बोलियां हो, जिस देश में हर 20 मील के बाद खान पान का नया टेस्ट मिलता हो, इतनी विविधताओं के बीच जो पले बड़े हैं, वो दुनिया की हर विविधता को अपने में समाविष्ट करने का सामर्थ्य रखते हैं, और उस संस्कारों के कारण आज विश्व में एक स्वीकृत समाज के नाते, एक एक्सेप्टेबल सोसाइटी के नाते भारतीय समाज ने अपनी जगह बनाई है। ये काम आपने किया है, आपके पूर्वजों ने किया है, एक प्रकार से भारत के सच्चे एम्बेसडर के रूप में आप सब मेरे भारतवासी काम कर रहे हैं। मैं आपको हृदय से बहुत बहुत बधाई देता हूं, आज आपके बीच आने का अवसर मिला, बहुत बहुत धन्यवाद। आप सबको मेरी तरफ से बहुत बहुत शुभकामनाएं। विवा पुर्तगाल। Ladies and gentlemen, one last thing, but very, very important thing. You all know that Prime Minister Antonio Costa is the first person of Indian origin to become the Prime Minister of a European country. And he was awarded the Pravasiya Bharatiya Samman Award by our Honorable President in January. Now, as you all know, the PIO card is being phased out and is being replaced by the OCI card, the Overseas Citizen of India card. So may I now request the Honorable Prime Minister of India, Shri Narendra Modi ji, to kindly present Prime Minister Antonio Costa with the Overseas Citizen of India card. And that is not the end. One last thing, again, a very important thing. We also want to remind Prime Minister Costa that he will always be a person of Indian origin. So we have framed his old PIO card along with a picture of him receiving the Pravasiya Bharatiya Samman Award as a souvenir and a memento. Thank you very much. Thank you, sir. Não posso oferecer ao Primeiro-Ministro Modi um cartão de origem portuguesa, mas tenho para ele algo de origem portuguesa, que é um tapete de yoga
em cortiça, que é uma produção nacional, visto que Portugal é o maior produtor mundial da cortiça. E, portanto, espero que seja um sinal da síntese das nossas culturas entre o yoga, que tem que ser cada vez mais global, e esta cortiça também, que vai de Portugal para todo o mundo. Muito obrigado.